लोग जाओ, नेक्स्ट टाइम मैं पक्का चलूंगी। यार एक काम करते चलते हैं ना, और वैसे भी मैंने घर पे बोल दिया है। चल पे ठीक है। हाँ, कहाँ पर है? बुआ के घर। झूठ मत बोल तू। 10 मिनट में रेडी होके ना मुझे घर के नीचे में, मैं तुझे लेने आ रही हूँ। मूवी देखने चल रहा है, मैंने टिकट भी बुक कर दी है। यार मेरे पास पैसे नहीं है तुझे देने के लिए। पैसे मांगे तुझसे मैंने, तू बस रेडी हो और नीचे आ। कहाँ थे तुम? इतना टाइम क्यों लगाया आने में? पहले मुझे तो ये बता कि तुझे पता कैसे चला कि मैं घर पर हूँ? तेरे पापा मिले थे मुझे। तू मुझे एक बात बता, तूने झूठ क्यों बोला मुझसे?